हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल होम रोड आंसर। तो आज है तारीख 23 नवंबर 2022 और आज के दिन एक नोटिफिकेशन रिलीज़ हुआ है जो कि रिलेटेड है पोस्ट कोड 962 क्लर्क का। इसमें जो है 82 पोस्टें थी, उसके लिए ये एग्ज़ाम हुआ था। तो उसका टाइपिंग जो टेस्ट हुआ था उसका रिज़ल्ट है वो जो है अब डिक्लेयर हो गया है। तो उसमें 449 कैंडिडेट्स में से 265 यानी 265 कैंडिडेट को 1:3 1:4 की रेशो में बुलाया गया है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। तो इसमें आप अपना रोल नंबर चेक कर सकते हैं, बाकी मैं इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक दे दूंगा। तो ये प्रोसेस जो है जो 1 तारीख से यानी 1 दिसंबर से लेकर 3 दिसंबर तक होगा HPSSC हमीरपुर के प्रीमाइसेस में 10 बजे से लेके। तो अपना रोल नंबर इसमें देख लीजिएगा। ऑल द बेस्ट फॉर नेक्स्ट प्रोसेस एंड प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल फॉर मोर सच वीडियोज़। थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड हैव अ नाइस डे।